हेलो। बढ़िया बढ़िया, तुम बताओ। तुम्हारी आवाज़ इतने टाइम बाद सुन रहे। दिल्ली, गुड़गांव, आपका घर है ना? हाँ शिफ्ट हो गए। हाँ मैं ना दिल्ली। अच्छा तुम तो वहीं पर हो ना? हाँ। ऐसे मास्क पहने पहचान में आ गया। अच्छा। साथ में आवाज़ आ रही है उसके पीछे। हम्म, क्या तुम्हारे घर पे है? अभी तुम घर पे हो? हम्म, और क्या चल रहा है? रिसर्च। अच्छा। बता रहे तो मैं ही आना था, तुम्हारे स्टेशन पे तो नहीं आना था। तुम्हारा नेटवर्क गड़बड़ हो रहा है क्या उधर की तरफ? मेरा तो फर्स्ट क्लास है। मेरा तो वाई मेरी तो वाईफाई कॉलिंग है। तो यहाँ पे तो नेटवर्क सही है। तो रांची में नेटवर्क इतना बुरा नहीं था वैसे। क्या? आवाज़ कट रही है तुम्हारी। हाँ बोलो। हाँ अब सुनाई दे रही। अच्छा चल रहा है, अच्छा चल रहा है। मूवी मेकिंग चल रही है, गेम डिजाइन कर रहे हैं आजकल। जो लोग खेल सके। हैं? गेम थ्योरी वाला गेम नहीं, गेम प्रॉपर गेम। लूडो खेलो या पत्ते वाला गेम खेलो, वैसे डिजाइन कर रहे हैं। मूवी आजकल रेस के ऊपर मूवी बना रहे हैं, यूनिवर्सिटी ऑफ मायामी की स्टूडेंट्स। तो वो ये रेस के ऊपर बना रहे हैं, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन। नहीं, इंडिया का भी बना रहे हैं, इंडिया का कॉन्टेक्ट भी ले रहे हैं। और लड़के लड़कियों का जो स्किन बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन रहता है। हम्म, मैं हमारे में कोई नॉर्थ ईस्ट में है नहीं जिसका पर्सपेक्टिव है मेरा। तो हाँ, 5 5 मिनट की शॉर्ट फिल्म है। और करने लगा। क्या क्या करा तुमने पोस्ट तुमने? अच्छा, पोस्ट किया था तुमने? कहाँ पे? ये इंस्टाग्राम पे? लिंक्डइन पे? लिंक्डइन पे कट रही है आवाज़ में। ठीक है ठीक है। हम्म, हाँ। और बताओ, और किससे बात हुई कॉलेज से? कॉलेज में से किससे बात हुई? कौन कौन कौन? दीपांजना पांडे? अच्छा ठीक।
खींच लिया मैंने, अच्छा समझदार खींच लिया। तो फाइनली उन्होंने अपने रिटायरमेंट से करियर वाले हैं वैसे भी। ठीक है यार, बस हाथ जोड़ो कि उनकी उम्र तक पहुँचते पहुँचते हम ऐसे हो, नहीं तो करेक्ट ऐसी तरीके से हमें हमारे सीन में ला रहे कि ध्यान रहे, या तो तुम ऐसे बन जाओगे या तुम ऐसे नहीं बनोगे, तो ध्यान रखना। यहाँ पे सब सही है। और तुम्हारे घर पे कैसा चल रहा है? हम्म, और भाभी कैसी है? हम्म, और वो मैं करा रहा हूँ, वो चालू वो करा रहा है, करा रहा हूँ। बाकी तो हाँ वेज मैनेजमेंट में काम कर रहा हूँ। हो गया अगस्त में। हाँ जॉब पे सोच रहे हैं, सोच रहे हैं कि फेलोशिप में ही काम काम लग जाए। हाँ या फिर जो प्रमोद राज सिन्हा है इनकी कंपनी उनमें लग जाए। हाँ तो यहीं पे सोच रहा हूँ कि रहना तो दिल्ली में ही है, तो घर में पर है तो यहाँ पे शोभा यूनिवर्सिटी में थोड़ा लग जाए कुछ, या फिर जो इनकी पर्सनल कंसल्टेंसी भी है 9.9 हायर एजुकेशन में जाना होता है, उसमें भी कर सकते हैं। कभी WRI से भी बातचीत चल रही है, WRI वाले कोर्सेज करा रहे हैं। उनकी एक टॉपिक सीनियर रिसर्चर है ट्रांसपोर्टेशन, तो वो वंदना वासु है, तो वो अभी हमारे ट्रांसपोर्टेशन में कोर्स कर रहा है। उससे पहले अभी मैं अरे मेरे कल वेबिनार है 11 तारीख को। हाँ मैं वेबिनार पे आ रहा हूँ परसों। मैं लिंक भेज दूँगा, तो फेसबुक लाइव पे भी देख सकते हो। तो पैनल पैनल पे होंगे कोविड 19 और जो कि उससे जो इफेक्ट पड़ा है हाउस होल्ड्स पे, तो मैं 4 लोगों के पैनल पे। दो 2 हफ्ते पहले भी था मैं पैनल पे दोनों तरह से देखते हैं कि उनको ऐसा होता है थोड़ा बहुत तो बट एक बार जॉब लग जाए तो अच्छा सा मजा आएगा। और मतलब भी और स्किल्स और क्षमताएं भी जरूरी है। मैं आपसे चाहता हूँ मेरा फिल्म मेकिंग का कोर्स चल रहा है, और एक बायोमिमिक्री का कोर्स चल रहा है। बायोमिमिक्री में हमें नेचर के ऊपर फिल्में बनानी है, नेचर के ऊपर फिल्म स्केच और ड्राइंग बनानी है। तो मेरा जो नया घर है ना वो बिल्कुल जंगल के बगल में है, तो मैं जो नया एरिया में वहाँ पे मिलने के लिए ट्राईपॉड मिलता है, और मेरे पास पुराना जो मेरा नोट 4 था शॉमी, उसको ट्राईपॉड पे लगा के फ़ोन को स्विच ऑन करके छोड़ देता हूँ, और उसके बाद जो नॉइज़ आते हैं जो बदलाव आते हैं उसको तू जैसे जैसे एक नॉर्मल स्पीड होती है यूट्यूब पे, लेकिन तू उसको 3x 4x पे करके दे, तो नॉर्मल में
तो तेरे को एक स्वाद ही अलग मिलेगा उसका। वो तेरे को बादल आगे जाते हुए मिलेंगे, पेड़ को चलते हुए, चिड़िया मिलती हुई। बाद में भी पहले देख चीज़ को, जैसे किसी भी चीज़ को पहले समझना जरूरी है कि नेचर काम कैसे करता है, नेचर में क्या है। नेचर में ना हम शहर में रहते थोड़ा घुस गए, दूरी हो गए। तो मेरा मानना है कि अगर मैं एक तरीके से क्रिएटिवली नेचर के साथ एंगेज कर सकता हूँ एटलीस्ट, तो बाद में पूरी भी एक एस्पिरेशन बन जाए। भाई मोड एक तरीके से आपको मोड नेचर से प्यार करने का दूसरा पड़ेगा। तो आपका मेरे को देखो जानती है फोटो खींचना, वीडियो बनाना पसंद है सेल फोन का। तो मैं अगर नेचर के पास में हूँ तो मैं क्यों ना उस पर नए तरीके से नेचर के पास जाने के तरीके जो साथ साथ क्रिएटिव भी कुछ बनता है। और मैं उसको जब वीडियोस को ध्यान से देखूँगा तो लोगों को नेचर के बारे में पास तो होंगे ना तरीके से, मतलब एंगेज तो कर ही रहा हूँ पैसे किस तरह से। तो मेरे को अच्छा भी लग रहा है कि मैं नेचर को जब कैप्चर कर रहा हूँ उसको मैं अपनी वीडियोज़ में, तो मेरे यूट्यूब चैनल पे जाएगा ना तो 2x करके देख वीडियोज़ को। टाइम लगेगा थोड़ा लेकिन मज़ा आएगा। मूवीज तो बड़े सारी ना, मतलब तुम अर्पित गोयल के नाम, तो ऐसा कर नर्मदा अर्पित के नाम से टाइप का। तो मेरी नर्मदा चौहान ने कुछ वीडियोज डाली है ना जब मैं पहले गया था इंटर्नशिप पर। तो मैंने 13 इंटरव्यूज लिए थे और उसका वो सारे डाले हैं, तो वो भी इन्जॉय कर सकता है। तो नर्मदा अर्पित गोयल के नाम से डालते हैं तो मिल जाएगी। तो उसमें सारे प्लेलिस्ट में सारे हैं। और जॉब कैसे चल रहा है? यार मैं तो रिसर्च वाला स्पेस छोड़ रहा हूँ। मेरे को रिसर्च इस तरीके के लिए जाना ही नहीं है। मेरे जो प्रोफेसर है आशिमा, वो लाइक टॉप की रिसर्चर है, EPW की एडिटर है जिनके अंडर में काम कर रहा हूँ। तो मैंने उन्होंने बोला कि अगर तुम्हें पेपर और रीजन पेपर पब्लिश होना चाहिए बाय द एंड ऑफ दिस। मैंने कहा नाम मेरे को नहीं पता, आराम 6 महीने में रिसर्च पेपर पब्लिश करने में लगाऊंगा, कोई पढ़ेगा नहीं पढ़ेगा। यही लाइफ, उसको कोई पे भी नहीं करता। कोई किताब लिखने को समझेगा कॉमर्शियल किताब लिखी है कुछ अपने एक्सप्रेशन आर्ट के ऊपर, जो मैं सोचता हूँ 10 कॉपी तो मिलेगी। पेपर पढ़ूंगा, कोई साइटेशन करेगा नहीं करेगा, पास एकेडमिशियन बनाना। तो रिसर्चर का एंड क्या है? तो मैंने सोचा कि भाई ना मैं बोलना मैं कोई मैं देख ना, तो मेरे पास इतना प्रोफेशनसी है होती है। कई लोग जो उनके अच्छे अंडर ग्रेजुएट होती है काफ़ी रिगुलर तरीके से आते हैं। मैं ना अंडर ग्रेजुएट भी अच्छे, ना राइटिंग स्किल्स अच्छे हैं, और ऐसे पानी में पैर डालने नहीं यहाँ पे बिजली भी ज़्यादा। मैं रिसर्च में कर रही हूँ, ठीक है, सॉल्यूशन ओरिएंटेड जॉब भी करूँगा, स्किल भी पाऊँगा और खुद को ईवन भी बनूँगा। तो रिसर्च राइटिंग जितनी चाहिए थी, जितना एक्यूमेंट चाहिए था, वो है मेरे पास कि मैं एटलीस्ट रिसर्च जानता हूँ क्या है और उसको आगे बढ़ा सकता हूँ। करना ही होगा रिसर्च, इतना है। और उसको मैं रिफाइन करूँ तो उससे मैं हमेशा प्यार करता हूँ, बट उसको मैं प्रोफेशन नहीं बना सकता क्योंकि उसमें कोई ऐसा नहीं है, उसमें कोई वो नहीं है, उसमें वाहवाही नहीं देता। तो वाहवाही बिना वाहवाही नहीं देता, जो कुछ चाहिए उसका इंसेंटिव चाहिए। तो थोड़ा मेन स्ट्रीम बैकएंड का वो लगेगा बोला। तो मैंने हमारे पिछले 4-5 कोर्सेज रहे थे, तो मैं उसमें अपनी राइटिंग एक्सप्लोर करता हूँ। और मैंने ये देखा कि हमारी कौन सी राइटिंग काफ़ी वो रहती है रूल बाउंड, लेकिन अगर रूल बाउंड ना दिखे
तो एब्स्ट्रैक्ट जैसे तो जानते ही मैं एब्स्ट्रैक्ट काफ़ी अच्छा करता हूँ ना, सोचने में भी और बोलने में भी। क्लास में मेरे को वो टाइटल दिया था फिलोसफर। हाँ, तो मानेगा नहीं, मेरी आज मेरी क्लास में ने भी मुझे पहले महीने में फिलोसफर का टाइम दिया। मजाक नहीं कर रहा, मजाक नहीं कर रहा। वीडियो बनाई थी मैंने बैकमेंट में ओरिएंटेशन में था। विदिन 2 to 3 weeks फिलोसफर का टाइप दिया। जिंक्स जिंक्स देखते हुए पढ़ा था। तो सब कुछ किसी किसी को टाइप देना था और सबकी बचपन की फोटो। तो एनीवे पॉइंट इज कि एब्स्ट्रैक्ट के थ्रू मैंने जो डिज़ाइन राइटिंग सीखी है, ये अपना पीरामल ग्रुप है, अजय पीरामल। तो अजय पीरामल का एक भाई है विनोद पीरामल, जो VIP की अटैच आती है, अभी भी आती है। तो उसकी जो बेटी है अपर्णा पीरामल, तो वो हार्वर्ड से पढ़ी है ऑक्सफोर्ड, और उसने अपने पापा का जो कुर्सी का बिजनेस है फर्नीचर का, काफ़ी अच्छी करता है। तो वो डिज़ाइन राइटिंग में मैनेजमेंट का कॉलम में लिखती है किताबें में। तो उन्होंने वो पढ़ा था वो डिज़ाइन राइटिंग, काफ़ी अच्छी राइटिंग निकलती है। तो मैं सोचता हूँ डिज़ाइन राइटिंग और राइटिंग की जो बाउंड्रीज में एक्सपैंड करूँ ना, मैं अपना अंदर के इमोशन से मैं अगर एक्सप्लेन करूँ चीज़ें, तो मेरे ब्लॉग पे जाना है, ब्लॉग लिखता रहता हूँ, मैं ट्रेड करता हूँ। हाँ, नॉर्मल का ब्लॉग नहीं करता हूँ। मैं तो अपना लिंक भेजता हूँ तो मेरे ब्लॉग पर, और ठीक है तो बताइए, तो उसमें जो मैंने लिखा है कुछ आर्टिकल लिखा है, तो मैं अपनी सारी बाउंड्रीज जो मेरे अंदर की है एक्सटेंड कर रहा हूँ। तो वो ज़्यादा सेटिस्फाइंग लगती है, फुलफिलिंग लगती है। मेरे को लगता है कि एटलीस्ट वन डे कल को एक आर्टिकल भी चलेगा 5 पेज 4 पेज, तो वो एक रिसर्च पेपर से ज़्यादा फुलफिलिंग होगा। क्योंकि वैसे भी रिसर्च आप पैसे तो कम नहीं सकते लाइफ में, ठीक है, आप जॉब करते हैं किसी के लिए, चाहे WRI में काम करो या चाहे बिल गेट्स में काम करो, इन दी एंड आपको मिल जाए ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी पे, वो ऑक्सफोर्ड क्या है हाँ, तो इन दी एंड आपका नाम कहीं आएगा और आप बनोगे 10-12 साल। ये सबसे सॉल्यूशन प्रोवाइडर करने के लिए कोई प्रोजेक्ट हो, कोई ज़िंदगी में कोई परेशान हो रहा है, तो जैसे हाउसिंग प्रोजेक्ट हो गया, 6 महीने काम किया, 1 साल काम किया, प्रोजेक्ट खत्म किया, अगले प्रोजेक्ट हो गया, जैसे कंसल्टेंट था, उसमें रिसर्च भी करते हैं, बहुत रिसर्च करते हैं, रिसर्च के बिना हम काम, और रिसर्च स्किल तो चाहिए ना फिर मेरे पास, तो फिर मैं स्ट्रक्चर्ड वे में काम करके कर सकता हूँ। डिज़ाइन राइटिंग कहते हैं उसे, डिज़ाइन राइटिंग एक कोर्स का नाम था, बट तुम ये समझो कि सिंपल राइटिंग बहुत है, जो तुम कई बार नॉवल पढ़ते हो, बुक पढ़ते हो ना, भेज दो मेरे को, मैं एड्रेस भेज देता हूँ, खरीद के भेज दो, अमेज़न से, कोई दिक्कत नहीं है। आजकल तो तुम मंथली सैलरी वाले लड़के, एक मिनट, वो तो मैं खुद ही खरीद लूँगा, तो तेरे को भेजने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर तेरी तेरी किताब में तुझसे थोड़ा खरीद लूँगा, एक एक ही एक गिनती की 10 कॉपी बिकनी है, एक तो मैं खरीदूंगा। चलो भैया, एड्रेस अभी से भेज दो, एटलीस्ट मोटिवेशन आ जाए। ब्लॉग मैं आजकल, मैंने अपने आजकल आर्ट वर्क भी बनाता हूँ, तो मैं आर्ट, हाँ मैं पेंटिंग मैं डालता रहता हूँ यूट्यूब। हाँ तो कोर्स था मेरा आर्ट एप्रिसिएशन का, तो उसमें आर्ट के बारे में सिखा रहे थे, तो मैंने आर्ट बना दिया था, उसकी वीडियो बना दी थी और यूट्यूब पर डाल दी।
सारी चीज़ें होती है, फोकस तो अच्छे चल रहा है।